एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली 4 तारिख रु 10 तारिख जाए राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केतेक जिला वार्निंग जारी होती तेज ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही ताले वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर पूर्व वीडियो को लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर रखंतु जहाँ फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे तेबे लेट न करी चलंतु खबर पे नजर पकाइबा। बर्तमान जहाँ सूचना मिली अक्टोबर 6 रे बंगोपसागर सृष्टि होगा जाऊँगी एक लघुचाप फल 4 तारिख राज्य में वर्षार परिमाण वृद्धि पाइब 4 तारिख 10 तारिख जाए राज्य में वर्षार विभिन्न स्थान में विक्षिप्त वर्षा हेबो हेले राज्य में केउं जिले में यार केते प्रतिशत प्रभाव पड़िबो से नहीं आकलन होई नथिबा पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहा जायछि। आगामी 7 दिन जाए राज्य में हालुकारू मध्यम वर्षार संभावना अछि विशेषकर वर्षार संभावना कम थिबारु दिनर तापमात्रा अधिक रहिबो हेले आगामी 48 घंटा रे किछि स्थान में बिजली घड़घड़ी सहित वर्षार संभावना को नहीं सतर्कता जारी करछि पाणीपाग विभाग। दक्षिण ओडिशा रा आगामी 24 घंटा रे घड़घड़ी बिजली सह वर्षार संभावना नहीं येलो वार्निंग जारी करछि आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे के सब जिले में जानंतु मयूरभंज केन्दुझर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर कलाहांडी नुआपड़ा बलांगीर ए सबु 11 जिले में येलो वार्निंग जारी होइछि पाणीपाग विभाग पक्षरु। सेहिपरि आसंता काली 10 जिला मयूरभंज केन्दुझर गंजाम गजपति मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर कलाहांडी एवं कंधमाल जिला को येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। सेहिपरि जून 1 रु एबे सुधा राज्य में 1091 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछि। साधारण भाव 1150 मिलीमीटर वर्षा होता है फल एवं भी राज्य में 5% कम वर्षा रही तेज यह आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर अलर्ट जारी कर अलर्ट रहतु। तेज आपण मैंने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में वर्षार परिमाण केवल रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेबे यह आज मुख्य खबर जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ सांगसाथी सहित वीडियो को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छा प्रथम थर पर चैनल वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँ पर न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल पाई परिबे। रिपोर्ट मिलन ओडिशा।